हेलो दोस्तों, आपने रिंगटोन के बारे में तो सुना ही होगा और अपने फ़ोन में रिंगटोन अप्लाई भी की होगी, लगाई भी होगी। तो आज मैं आपको अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाते हैं इसके बारे में बताऊंगा, तो ये वीडियो लास्ट तक देखिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कृष्ण शर्मा, आपका स्वागत है मेरे कम्प्लीटली टेक चैनल में। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है माई नेम रिंगटोन। तो ये प्ले स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसका आइकन कुछ इस तरह से है। तो इसे हम ओपन करते हैं। जैसे ही इसे हम ओपन करते हैं तो इसका कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आता है। तो ये थोड़ी देर रुकते हैं इस पे, 1-2 मिनट या 1-2 सेकंड। जैसे ही ओपन हो जाती है तो इसमें ऑप्शन आ रहा है माई नेम रिंगटोन MP3 कटर और माई रिंगटोन। तो हमें माई नेम रिंगटोन पर क्लिक करना है। अपनी नाम की बनानी है तो इसमें ऐड आए तो इसे हम नो थैंक्स कर देते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है क्रिएट रिंगटोन, रिकॉर्ड ऑडियो और फ्लैश लाइट। तो हमें अपनी नाम की रिंगटोन बनानी है तो क्रिएट रिंगटोन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्रिएट रिंगटोन। जैसे यहाँ प्लीज थोड़ी देर रुकते हैं, वेट करते हैं। तो यहाँ ऑप्शन आ रहा है योर नेम। अब किस नाम से आप रिंगटोन बनाना चाहते हैं, तो हम अपने नाम से रिंगटोन बनाना चाहते हैं तो हमें लिखना है। आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। कृष्णा शर्मा प्लीज पिक अप द फोन। मैंने लिखा है कृष्णा शर्मा प्लीज पिक अप द फोन। तो हमें अब इसे सेव करना है, तो सेव करते हैं हम। सेव करने के लिए आपसे ये परमिशन मांगेगा, आपको आपकी डिवाइस की परमिशन मांगे तो आप इसे अलाउ कर देना। जैसे ही आप अलाउ कराओगे तो रिंगटोन का नाम आपको देना है। जैसे रिंगटोन का नाम मैं अपना दे देता हूँ कृष्णा, और इसे सेव पे क्लिक कर देते हैं। तो ये हमारी आप मैसेज आ गया अलर्ट सक्सेस, तो हम ओके पे प्रेस कर देते हैं। तो हम अपनी जो रिंगटोन बनाई है हमने सेव करी है, तो आप उसमें MP3 म्यूजिक में जाकर मतलब चेक कर सकते हो। तो यहाँ से भी एक ऑप्शन आता है सेव रिंगटोन का, तो आप इस पर क्लिक करके चेक कर सकते हो। तो ये मेरे नाम की रिंगटोन बनके तैयार हो गई। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करना, मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा देना ताकि आने वाली अगली वीडियो की जानकारी आपके पास सबसे पहले आ जाए।